राम राम दोस्तों। आज आपको तुलसी के प्रयोग बताते हैं खांसी के लिए। तो लिखो, किसी में कॉपी और पेन ले लो। तुलसी के बीज किसी पंसारी के यहाँ मिल जाएंगे। तुलसी के बीज लाने हैं 5 ग्राम, और गुड़ लेना है, जो अपना देसी गुड़ होता है वो ले लेना है 100 ग्राम। काली मिर्च 10 ग्राम, सौंठ 10 ग्राम, हल्दी 10 ग्राम, और दालचीनी 10 ग्राम, मुलेठी 10 ग्राम, और सेंधा नमक 10 ग्राम। इलायची हरी वो 5 ग्राम ले लो, और छोटी पीपल वो भी 5 ग्राम, और 5 ग्राम ले लो लौंग। अब इन सबको बारीक पीस लो। गुड़ को छोड़ करके गुड़ एक तरफ रख लो, और जितना ये सामान बताया है उसको बारीक पीस लो। फिर पीसने के बाद में अब एक लोहे की कढ़ाई ले लो छोटी सी। उसमें आंच पे कढ़ाई को रख के और गुड़ डाल दो। जो 100 ग्राम गुड़ बताया वो कढ़ाई में डाल दो, और धीमी धीमी आंच जलाओ। गैस पे या चूल्हे पे हल्की आंच होनी चाहिए। तो गुड़ जैसे आपने उसमें डाल दिया कढ़ाई में, गुड़ अब पिघलेगा। जैसे ही गुड़ पिघला, अब ये जो सामान सारा है इसको पीसना है, बारीक पीस के, और उसी में कढ़ाई में डाल दो। कढ़ाई में डाल के फिर थोड़ी देर में इसको उतार लो। जब ठंडा हो जाए इसकी छोटी छोटी गोली बना लो। गोलियां बनाओ, जैसे किसी को खांसी है तो जब खांसी आई, जब ही एक गोली मुंह में डाल लो और चूसते रहो। तो ये आजमाया हुआ है, इससे खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। जब जब खांसी उठे जब ही चूसते रहो। तो एक नुस्खा और बताता हूं, खांसी के लिए ही है। तो उसमें आपको लेना है जो अपना अनार होता है, अनार जैसे ले आओ, उसका छिलका सुखाना है। जैसे मार्केट से अनार लाए और छिलका ले लिया, और 50 ग्राम अनार का छिलका, बहेड़ा छिलका 50 ग्राम। ये दूसरा नुस्खा बता रहा हूं खांसी के लिए। और तुलसी के पत्ते सूखे हुए वो भी 50 ग्राम, और पंसारी के यहाँ मिलेगी भारंगी की जड़, वो भी 50 ग्राम, और त्रिकुटा चूरन आता है, ये भी 50 ग्राम ले लो, त्रिकुटा चूरन। अब सभी को पीस के और किसी में रख लो, सुरक्षित बढ़िया जगह पे। एक डब्बा कोई ले लो, उसमें रख लो। और 2 ग्राम चूरण शहद से लो सुबह शाम। तो इसमें खांसी में आराम होगा। कितनी भी पुरानी खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, ये 2 नुस्खा खांसी के लिए मैंने जबरदस्त बताए हैं। राम राम जी।